दोस्तों, यह मोटी लड़की इस लड़के को प्रपोज करती है, लेकिन यह लड़का इसे मना कर देता है। ये बहुत ज्यादा मोटी होने के कारण सभी लोग इस पर हंसने लग जाते हैं। जब लड़की घर जा रही होती है तो उसे रास्ते में एक परी मिलती है और यह इसे एक जादुई बोतल देती है। जादुई बोतल लेकर लड़की अपने घर चली जाती है और रात को सोते वक्त उसे पी जाती है, जिस कारण रात भर में यह लड़की पतली और खूबसूरत हो जाती है। जब यह लड़की एक लड़के को प्रपोज करती है तो वह मान जाता है, लेकिन यह बहुत ज्यादा खूबसूरत हो जाने के कारण सभी लड़के इसके पीछे पड़ जाते हैं। फिर उस लड़की के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने से पहले अगर आप भी अपनी माँ को भगवान की तरह मानते हैं तो वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें तथा कमेंट बॉक्स में आई लव माँ लिखे। दोस्तों, बाद में वही परी उस लड़की को मिल जाती है तो वह उससे मोटी होने के दवा ले लेती है और उसे पीकर फिर से मोटी हो जाती है।